ना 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 ना। ओह वाह, ये क्या है? अरे वाह वाह बच्चों, ये क्या है बताओ? ओ वाह, इधर तो बच्चे बहुत सरदार जी। अरे भाई सरदार जी, छोटे बेबी कहाँ बैठे हो? आज हम सभी जंगल घूमने आए हैं। ओ वाह, जंगल घूमने आए हो? अरे वाह, ये तो आपका फ़ोन बहुत सुंदर है। हाँ जी, ये मेरे पापा ने मेरे को लेके दिया है। ओ वाह वाह वाह, बहुत सुंदर है। अरे वाह, ये देखो आपकी कैटी। अरे वाह, वाइट कैटी। और एक और, ये वाइट कैटी कितनी सुंदर है। हाँ जी, ये बहुत सुंदर है। ओ वाह वाह, हम सभी आज जंगल घूमने आए हैं और पापा को बता के आए हैं। हाँ, ये अच्छी बात है। हमेशा अपने मम्मी पापा को बता के ही आना चाहिए और घूमने जब भी कहीं भी जाओ। ओ वाह वाह, अरे ये तो भाई कंगारू है। ओ वाह, कंगारू है। ये देखो इसके छोटे छोटे हाथ और पीछे वाले बड़े पाँव। ओ वाह, कितना सुंदर है ये। वाह, ये वाह वाह वाह। ओ वाह, पर बच्चा लोग, जंगल में घूमना खतरनाक साबित हो सकता है। ओ वाह, चलो आप जंगल दिखाते हैं। हाँ जी, जंगल देखते हैं। ओ वाह वाह वाह, कितने अच्छे अच्छे जानवर हैं। ओ वाह, कितनी सुंदर काऊ है। ओ वाह, ये शीप। ओ नो, ये तो डोंकी भी है। ओ वाह। क्या हुआ डोंकी, तेरे को क्या हुआ? मेरे को जानवर है, मेरे को बचा लो, ये मेरे को मार देंगे। ओ नो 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 नो, ये तो टाइगर है। ओ नो, एक और टाइगर, रेनो, छिपो, ओहो, बब्बर शेर। अरे भाई, ये तो भाई जंगल का राजा है शेर। ओ नो, वाह। अरे भाई पैरट, तू कहाँ पे ऊपर पेड़ पे चढ़ा हुआ है? नीचे जंगली जानवर हैं, मैं इसलिए पेड़ पे चढ़ा हूँ। मैं तो उड़ के भाग जाऊंगा, पर ये गधा फंस गया, इसको कौन बचाएगा? अरे भाई, ये तो सच में सर गधा फंस गया, इसको कैसे करे कैसे करे? ओ नो बच्चों, जंगल में बहुत खतरनाक जानवर होते हैं, ध्यान अपना रखना। अच्छा जी, हम जरूर रखेंगे। ओ नो, ये क्या है? अरे भाई, ये बब्बर शेर है और ये भाई चीता है। अरे भाई, ये तो आपस में लड़ रहे हैं लग रहा है। अरे जैसे एक दूसरे को देख रहे हैं। ओ नो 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 नो, ये तो बहुत खतरनाक काम होने वाला है, ध्यान रखो। ओ, इधर क्या है? ओ वाह, ये तो कोक है। ओ वाह वाह वाह। अरे वाह, ये तो चलने वाला कोक है। चलो देखते हैं देखते हैं। वाह, चला कर देखते हैं कि ये चलने वाला कोक है। अरे वाह वाह वाह, ये तो भाई म्यूजिक वाला कोक है। ओ वाह, अरे वाह वाह, ये तो चलता भी है साथ में। ओ वाह वाह, अरे वाह, कितना सुंदर कोक है। ओ वाह, कुकड़ू कुकड़ू भी कर रहा है। ओ नो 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 नो, ओ वाह, टाइगर। अरे वाह, डायनासोर। ओ नो नो नो, अरे वाह, ये क्या है? ये किसके अंडे हैं? ओ नो, ये तो डायनासोर के अंडे हैं। ओ नो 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 नो, ये तो इनको भाई बचाना होगा। ये टाइगर इधर आ रहा है। ओ नो, ये क्या हो गया भाई? अरे भाई, इधर भी है, ये तो झगड़ा होने वाला है। ओ नो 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 नो, ये देखो कैसे घूर रहा है, ये देखो, इसको बहुत गुस्सा आ रहा है, बहुत गुस्सा आ रहा है। ओ वाह, ओ वाह, वो भाई उल्टी लात मार रहा है ये तो। ओ शू, अरे वाह वाह, ओ वाह वाह। ओ नो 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 नो, झगड़ा नहीं करना चाहिए। ओ नो, ये तो भाई बहुत काम खराब है, ये तो बहुत खतरनाक झगड़ा हो रहा है। ओ वाह, ओ वाह वाह, अरे वाह वाह वाह, ओ वाह, बब्बर शेर ने इसको उठा दिया, मार दिया मार दिया मार दिया। मैं जंगल का राजा हूँ, मेरे से कोई भी पंगा लेगा तो मैं उसको छोड़ूंगा नहीं। ओह वाह, ये देखो कितने खतरनाक मूड में है भाई। अरे भाई भाई भाई, बच के रहना होगा। अरे ये तो डायनासोर आ रहा है, ये तो इधर ही आ रहा है। ओह नो नो, अरे भाई लाइन, यहाँ तो डायनासोर आ रहा है, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अरे बच्चा लोग, ये तो बहुत काम खराब हो गया। आजा आजा, तू भी आजा आजा। ओ वो नो नो, ये क्या कर दिया? अरे भाई भाई, ये तो बहुत खतरनाक है। ये डायनासोर को भी इसने भगा दिया, मार दिया। ओ नो नो, ये बहुत गुस्से में है। ओ नो, ये क्या है? अरे भाई, ये डायनासोर एक और। ओ नो, ये तो एलिफेंट की तरफ जा रहा है। ओ नो नो, कैसा होगा, क्या होगा भाई? ये तो बहुत खतरनाक है। ओ नो, इसको बचाना पड़ेगा। अरे ये पिलर क्या है? ओ नो, ओ वाह, ये तो हैंड है। चलो चलो चलो, हाथी को इस हैंड से बचाते हैं। चलो उठाओ हैंड्स को। ओ चलो हाथी, हम आ गए हैं, टेंशन ना लो। ये देखो, मारो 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 मारो। ओ वाह, इसको तो बीच में ही दबा दिया। वाह, मिट्टी के बीच में दबा दिया। ओ वाह, हाथी राजा तुम बच गए, थैंक यू हैंड। ओ वाह वाह वाह, चलो आगे देखते हैं। ओ वाह, ये स्मॉल हाथी। अरे वाह, जिराफ, कितना सुंदर जिराफ है। अरे वाह, ये तो हिरन है। ओ नो नो, ओ
अरे भाई ये डोंकी तो इधर रह ही गया। अरे भाई डोंकी तू क्यों घबराया हुआ है? ओ यहाँ से पैरट कहाँ गया? ओ नो नो, अरे मैं भी इधर फंस गया हूँ, मेरे को बचा लो, मैं तो इधर आके फंस गया हूँ, मेरे को डर लग रहा है। तू कैसे बोल रहा था कि डोंकी फंस गया है, अब तू भी फंस गया है। कोई बात नहीं, हम ये हैंड आ गया है, इससे बचाते हैं सभी को। चलो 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 चलो, पहले पहले इसको मारो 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 मारो, और इसको भी मारो, और इसको भी मारो। ओ वाह वाह, ये हिप्पो रह गया, इसको भी मारो, इसको भी मारो। और ये देखो ये लाइन है, इसको भी मारो, और ये इसको भी मारो। डाय, ये बंदे खराब थे। ओह वाह, अरे वाह, अरे अरे क्या हुआ? बड़ा खुश हो गया डोंकी, बहुत खुश हो गया। हाँ थैंक यू मेरे को बचाने का, मैं थैंक यू, मेरे को भी बचा दिया, मैं ओह वाह वाह वाह। अरे भाई ये शीप भी खुश हो गई। ओह वाह, अरे वाह ये तो काऊ भी खुश हो गई। अरे वाह, अरे वाह वाह वाह, ये पैरट भी खुश हो गया है। चलो ये तो नाचने वाला है, देखे नाच, इसका नाच देखते हैं। अरे वाह वाह वाह, अरे वाह ये तो, अरे वाह ये तो डांस कर रहा, नाच रहा है। वाह वाह वाह, अरे वाह कितना सुंदर पैरट है, ये तो नाचने वाला पैरट है। अरे वाह ये देखो कैसे खुशी मना रहा है, बच गया है, अभी इसकी जान बच गई है। ओ वाह ये क्या है? अरे वाह ये तो भाई हाथी दादा है। अरे वाह वाह वाह, हाथी दादा, अरे वाह कितना सुंदर हाथी दादा है। वाह बच्चा लोग ये देखो, अरे ये चलने वाला हाथी दादा है। चलो चलाते हैं, चलो चलो ये देखो यहाँ से चलते हैं। अरे वाह, अरे वाह वाह वाह, अरे वाह, ओ नो नो नो, ये कहाँ चल गया? अरे ये क्या है? अरे वाह वाह वाह, अरे इसको बंद करो पहले पहले। ओ वाह ये, ओ वाह ये तो ट्रॉली है। चलो चलो इसको लेके चलते हैं, चलो चलो चलो, इन सभी जानवरों को लेके चलते हैं। चलो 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 चलो, पैरेट तू पीछे हट जा, अब इन जानवरों को जिनको मारा है इनको लेके जाना है। मेरे को आ गई, बहुत डर लग रहा था, जल्दी करो जल्दी करो। चलो जी, अरे हिप्पो चलो इधर, अरे जाओ टाइगर तू भी आ जाओ, अरे चल भाई तू भी, ज़ेब्रा तू भी पंगे ले रहा था, चलो भाई, अरे तू भी आ जा, और तू भी आ जा भाई, चलो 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 चलो। ओ वाह ये भी रह गए इधर, चलो भाई, अरे लॉयन तू भी आ जा, तू क्यों उधर रह गया? चलो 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 भाई, इसको ले जाओ ट्रैक्टर भाई, ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ। ओ वाह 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 शाबाश, अरे वाह ये देखो सभी बच गए। अरे भाव कितना खुश है। ओ वाह वाह वाह, चलो आगे से ध्यान रखना। ओ वाह, थैंक यू अंकल, हमें सारा जंगल घुमाने के लिए और हमें सेफ यहाँ से बचाने के लिए। अब हम घर जा रहे हैं। ओ वाह, हमें बहुत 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 डर लग रहा था, हमें बचाने के लिए। जंगल बहुत सच में ख़तरनाक होता है। ओ वाह वाह, कोई बात नहीं बेटा, बच्चों की केयर करनी चाहिए। ओ वाह, अगर गाइस मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय, थैंक यू।